Hello everyone, welcome to Maneuver IPMAT 2021 preparation video. So if you are targeting IIM Indore or Rohtak, so this video will be very useful to you people. So I have included all the previous year question. Why previous year question? Because previous year question gives you a fair idea about the question, types of question and the difficulty level. And in this series, we'll also see how with less formula and little bit of common sense and simplified way of thinking will make you realize that how the question is easy and how the quant, the whole quant is easy for you people. So let's start the session, guys. If you want to go in detail with our subjects, then you can join our live batches, which is going to start. So you can also call or WhatsApp on this number, and you can also log on to www.maneuveredu.com. So guys, let's start with the session. Let's start with our first question. One trader calculates the percentage of profit on the buying price and another calculates on the selling price. When their selling prices are same, then the differences of their actual profit is rupees 85 and the both claims to have made 20% profit. Okay, so let's suppose ki CP, you know well about the CP, what? Cost price. So CP is what? Cost price. Matlab hum log jis price pe koi article khareedte hain, that is what our cost price. And selling price kya? Ki hum log jis price pe article ko sell karte hain. Okay, that is what? Selling price. तो अब कॉस्ट प्राइस हमने जस्ट सपोज कि मैंने 100 रुपीज़ का कॉस्ट प्राइस लिया, उस पर मैंने क्या किया 20% का आपको प्रॉफिट लिया. तो मतलब मैं 100 का 20% निकालूंगा और 120 पे मैं क्या कर रहा हूँ, चीज़ों को बेच रहा हूँ. दैट इज, तो ये 120 क्या हो गया इसका सेलिंग प्राइस और 100 क्या हो गया कॉस्ट प्राइस. तो दिस वॉज वॉट द बेसिक थिंग. ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस मैंने अभी यहाँ पे कॉस्ट प्राइस है और दो लोग हैं ए और बी सपोज, और इन लोगों का क्या है सेलिंग प्राइस जो है वो क्या है, वो सेम है, सेलिंग प्राइस सेम है. अब सेलिंग प्राइस मैं 120 कंसीडर करता हूँ. क्यों 120? क्योंकि यहाँ पे 20% प्रॉफिट की बात की गई है, तो मैं 120 लूँगा इसका, दोनों का सेलिंग प्राइस 120. आप कुछ भी ले सकते हो, कोई भी वैल्यू आप कंसिडर कर सकते हो, ये इट विल नॉट इफेक्ट द क्वेश्चन. ओके, सो कॉस्ट प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 120 है, यहाँ पे 120. तो अब ये किस पे मैं 20% इंक्रीज करूंगा, प्रॉफिट लूंगा, तो ये 120 होगा, तो दैट विल व्हाट 100. क्लियरली आप लोगों को समझ में आता है. अब यहाँ पे जो है क्वेश्चन देखो ढंग से, इसमें क्या बोल रहा है कि डिफरेंसेस ऑफ देयर प्रॉफिट इज 85 एंड बोथ क्लेम. यहाँ पे एक चीज जो है कि वन ट्रेडर कैलकुलेट द प्रॉफिट परसेंट प्रॉफिट ऑन बाइंग प्राइस, बाइंग प्राइस मतलब दैट इज कॉस्ट प्राइस, बट अनदर कैलकुलेट्स ऑन द सेलिंग प्राइस, मतलब सेलिंग प्राइस पे कर रहा है. तो सेलिंग प्राइस इसका 120 है, आप इसका 20% निकालो, तो 120 का 10% होता है 12 एज यू ऑल नो, और इसका अगर 20% फाइंड आउट करूंगा तो ये क्या जाएगा आपको 24. तो 24 इसमें से सब्ट्रैक कर दूंगा, 120 में से अगर 24 सब्ट्रैक कर दूंगा तो इट विल गिव यू व्हाट 96. अब ये जो है ये 24 है प्रॉफिट और यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो 20 है. ठीक है, अब ये 20 और 24 का जो डिफरेंस है दैट इज व्हाट, दैट इज 4. ठीक है ना, 4 रुपीज़ का डिफरेंस आया. बट ये जो हमने 120 कंसीडर किया है, सपोज्ड वैल्यू लिया है, उसका 4 आया, बट यहाँ पे जो रियल वैल्यू है दैट इज व्हाट 85. तो मैं बोल सकता हूँ दो जो मुझे 4 मिल रहा है दैट इज करस्पॉन्डिंग टू व्हाट, दैट 85 इन रियल. So I can also say कि 4 is corresponding to 85. Now what you have to find कि 120. 120 means the selling price you have to find. Selling price. तो selling price हमने क्या consider किया, 120 जो 4 है वो 85 के equal to में है, तो मुझे क्या चाहिए 120 चाहिए. तो मैं इसको 1 की value निकाल सकता हूँ by unitary method 85 upon 4. ठीक है, तो अभी मुझे चाहिए 120 की value, तो I will what multiply it. So it will what 85 upon 4 into 120. So it will give you what the 30 and multiply आप कर दो तो you will get what 3 5 15, 3 8 जा 24 और 125 and last में एक 0 आप डाल दो तो selling price आपको मिल गया कितना 2550. So this will be your answer, this is your previous year question. Okay, so let's move to other question. अभी देखो क्वेश्चन इज सेइंग टू पाइप्स पी एंड क्यू कैन फिल अ टैंक इन 20 आवर्स एंड 25 आवर्स रिस्पेक्टिवली वाइल अ थर्ड पाइप आर कैन एम्प्टी द टैंक इन 30 आवर्स इफ ऑल द पाइप्स आर ओपन टुगेदर फॉर 10 आवर्स एंड देन पाइप आर इज क्लोज्ड देन इन व्हाट टाइम द टैंक कैन बी फिल्ड. ठीक है,
भी ये क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले हम लोग टोटल यूनिट ऑफ वर्क फाइंड आउट करेंगे, टोटल यूनिट ऑफ वर्क, ठीक है। तो आप टोटल यूनिट ऑफ वर्क कुछ भी ले सकते हो, कुछ भी 1, 2, 4, 5, 6 कुछ भी, बट हम लोग कुछ ऐसा कंसीडर करते हैं कि जिससे हमारा ये रिडक्टेबल हो। अगर वो रिडक्टेबल होता है तो हमको जो वैल्यू मिलती है वो फ्रैक्शन में नहीं मिलती है और उसके साथ कैलकुलेट करना जो है आसान होता है। सो व्हाट हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे पी क्यू और आर कंसीडर कर लेंगे। अभी ये 20 आवर में काम करता है, ये 25 आवर में काम करता है होल, और ये आर 30 आवर में काम करता है, ओके। सो अभी इन तीनों का अगर एलसीएम निकालू, आप लोग घर पे एलसीएम निकाल लेना, ये एलसीएम निकालोगे तो आपको 300 मिलेगा, ओके। 300 एलसीएम मीन्स व्हाट, एक ऐसा नंबर जो इस तीनों के टेबल में आए, ठीक है। तो अब इन तीनों के टेबल में 300 आएगा, ये 10 जा, ये 12 जा और ये 15 जा। तो अभी मैं ये फाइंड आउट करूँगा कि वन आवर में, अभी मैं ये फाइंड आउट करूँगा कि ये पी जो है वन आवर में, 20 आवर में ये पूरा 300 यूनिट काम करता है, तो वन आवर में कितना करेगा, 300 डिवाइड बाय 20, तो ये कितना हो जाएगा, 15 यूनिट, और ये कितना हो जाएगा, 12 यूनिट, हाँ 300 डिवाइड बाय 25, और ये कितना देगा आपको, 10 यूनिट, हाँ। बट ये जो है माइनस में वर्क कर रहा है ना, क्यों, क्योंकि ये दोनों फिलिंग पाइप हैं, ये फिलिंग पाइप है एंड ये आपको एम्प्टी करने वाला पाइप है, ठीक है ना। सो व्हाट इट विल डू, एम्प्टी एंड इट विल व्हाट, फिल। तो ये पॉजिटिव वर्क कर रहा है और ये नेगेटिव वर्क कर रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या बोल रहा है हमारे क्वेश्चन में, इफ़ ऑल द पाइप्स आर ओपन टुगेदर फॉर 10 आवर्स, ठीक है, 10 आवर्स के लिए तीनों को ओपन किया गया, तो तीनों को ओपन किया गया, ये तो वन आवर में, अभी वन आवर का वर्क मैं फाइंड आउट करूंगा। तो वन आवर में ये 15 यूनिट फिल करता है और ये जो है 12 यूनिट फिल करता है, बट ये जो है एम्प्टी कर रहा है कितना, 10 यूनिट, मतलब मैं बोल सकता हूँ जो टोटल ये वर्क है और ये 10 आवर काम कर रहा है, ठीक है। तो ये 1 आवर इंटू 10, मतलब 1 आवर में जो तीनों का इफेक्टिव वर्क है वो कितना है, 15 प्लस 12 27 माइनस 10, तो ये 17 हो जाएगा, 17 इंटू 10 ये दे देगा आपको 170। नाउ 170 आया अभी 10 आवर्स का वर्क, बट अभी जो है हमारे पास टोटल यूनिट ऑफ वर्क 300 है, इसमें से मैं क्या करूँगा, 170 सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो अभी रिमेनिंग वर्क कितना हो गया, 130 रिमेनिंग वर्क है। और इसको अब यहाँ पे देखिए इसमें क्या बोला है आगे क्वेश्चन, कि आर को क्लोज कर दिया गया है, मतलब मैं बोल सकता हूँ कि सिर्फ अब ये दोनों काम कर रहे हैं, आर को क्लोज कर दिया गया, आर को क्लोज कर दिया मतलब 15 प्लस 12 मींस 27 यूनिट वर्क हो रहा है 1 आवर में। तो अभी जो है ये 130 यूनिट वर्क करने के लिए कितना टाइम लगेगा, 130 डिवाइड बाय 27 आवर, इतने तो लगेंगे कि अभी मतलब जो फिल हो चुका है 10 आवर्स के बाद जो वर्क होगा वो कितना होगा, टाइम जो लगेगा वो 130 डिवाइड बाय 27 आवर्स लगेंगे। बट इससे पहले जो 10 आवर्स लगा है उसको भी तो ऐड करना पड़ेगा ना, यहाँ पे पूछ रहा है कि कितने टोटल टाइम की बात हो रही है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको ऐड कर देंगे, तो 10 प्लस 130 अपॉन 27, अब क्या करना है इसको आपको मल्टीप्लाई कर देना है, तो 270 प्लस 130 अपॉन 27, सो दैट विल गिव यू व्हाट, 400 अपॉन 27 आवर, सो दैट विल बी योर आंसर, ठीक है, सॉरी सेकेंड वन इज द राइट आंसर, ओके। सो मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन गाइस, इफ देयर आर 495 इन बैग, मतलब 495 रुपीज है एक बैग में, 1 रुपी का नोट है, 50 पैसे का है एंड 25 पैसे का है, विच आर इन द रेशियो 1:8:16, ठीक है, कॉइन्स की बात की गई है यहाँ पे, 1:8:16 जो है वो कॉइन्स का रेशियो है, ठीक है, हाउ मैनी 50 पैसे कॉइन्स आर देयर इन बैग, ओके। सो अभी ये जो क्वेश्चन है इसमें आप ऐसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि 50 पैसे की बात हुई है, तो 50 पैसा कॉइन जो है जो भी होने वाला है, रेशियो मीन्स वॉट, कि हम लोग किसी भी टर्म को रिडक्ट करके उसको स्मॉलेस्ट टर्म में कन्वर्ट करते हैं, तो यहाँ पे ये 8 जो है स्मॉलेस्ट टर्म है। तो अब ये क्वेश्चन में क्या है कि जो भी ऑप्शन 8 से डिविजिबल होगा दैट शुड बी आवर आंसर। तो देखो ये 8 की डिविजिबिलिटी आपको पता होगी कि लास्ट के 3 नंबर जो है 8 से डिविजिबल होते हैं, तो मुझे पता है कि ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, अब ये तो नन ऑफ द अबव है, ये 8 से डिविजिबल होगा, तो यही पॉसिबल ऑप्शन है हमारा आंसर आना है, ठीक है। बट इसको सॉल्व कैसे करें, ठीक है, आप एग्जाम में इसको टिक कर सकते हो, ठीक है, लेकिन अगर नन ऑफ द अबव है तो वहाँ पे आपको थोड़ी समझदारी दिखाने की ज़रूरत है, फिर हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ओके। सो आई एम मूविंग अहेड,
और यहाँ पे मुझे क्या करना है, 495 बैग में, अभी देखो 1 रुपीज़ है, 50 पैसे हैं एंड 25 पैसे हैं, ओके। सो इसको हम लोग क्या करेंगे, 50 पैसे हैं तो इसको मैं जो कॉइन्स हैं, अभी ये रुपीज़ हैं और ये कॉइन्स है, ठीक है, तो कॉइन्स है तो ये 1, ये कितने 8, ये कितने 16। अब इसको मैं क्या करूँगा, रुपीज़ में कन्वर्ट कर लूँगा इस कॉइन को, तो 1 रुपीज़ के 1 कॉइन कितने होंगे, 1 रुपीज़ हो जाएंगे, 8 कॉइन्स 50 पैसे के तो 4 रुपीज़ हो जाएंगे, और 16 कॉइन्स 25 पैसे के तो कितने हो जाएंगे, 4 रुपीज़। अब मैंने इसको रुपीज़ में क्यों कन्वर्ट किया सबको, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा होल वैल्यू है दैट इज़ इन रुपीज़, तो मैं क्या करूँगा इसको रुपीज़ में कन्वर्ट कर लूँगा। अब मेरे पास जो ये रुपीज़ में टोटल वैल्यू आएगी, ये रेशियो है तो रेशियो में ये टोटल जो वैल्यू आएगी वो आएगी 9, ठीक है, 4 4 8 + 1 9, जो करस्पॉन्ड करता है किसको, 495 को करस्पॉन्ड कर रहा है। सो मीन्स वॉट की 1 करस्पॉन्ड करेगा किसको, 495/9, और इसको आप अगर डिवाइड कर दोगे तो ये आपको दे देगा आपको 9 5 and 9 5, सो 55। अब ये 55 वैल्यू किसकी आई, ये 1 की आई, तो यहाँ पे मुझे 50 पैसे से मतलब है, तो बाकी चीज़ को अब मैं भूल जाऊँगा, मुझे ये 4 की वैल्यू निकालनी है, तो 4 की वैल्यू आपकी आ जाएगी 4 into ये 55। अब क्या करोगे आप, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये दे देगा आपको 220, बट ये 220 रुपीज़ है, अभी रुपीज़ की वैल्यू निकाले हैं, इसकी वैल्यू निकाले हैं, 4 220 रुपीज़ है कितने, 50 पैसे के डिनोमिनेशन, ठीक है। अब मुझे क्या कॉइन्स फाइंड आउट करने हैं, कॉइन्स फाइंड आउट करने हैं मतलब अगर मैं बोलता हूँ कि 1 रुपीज़ के 50 पैसे, मतलब 1 रुपीज़ है और 50 पैसे के कॉइन है तो कितने हो जाएंगे, 2 कॉइन्स हो जाएंगे ना, वैसे ही अगर 220 रुपीज़ है 50 पैसे के तो कितने कॉइन हो जाएंगे, मल्टीप्लाई बाई 2, तो ये हो जाएगा 440। सो दैट विल बी योर आंसर सी, ओके। सो मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन गाइस, अ सर्टेन सम इज डिवाइडेड अमंग ए बी सी डी इन सच अ वे दैट the ratio of shares of A and B is 3:5, that of B and C is 2:3, and that of C and D is 5:4. If the difference between the share of A and C is 990, then shares of D. अभी देखो ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, इसको हमें ये करना है कि सबसे पहले आप ऐसे कर सकते हो कि शेयर ऑफ ए एंड सी 4 से डिविजिबल, अगर आप देखो डी जो है, डी की वैल्यू 4 है, अब 4 का जो मल्टीपल होगा वो उसका आंसर होना फिक्स होता है, ठीक है। तो अभी देखो ये ऑप्शन, मतलब मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि डी की जो वैल्यू है, यहाँ पे डी की वैल्यू पूछ रही है ना, तो डी जो है वो 4 है, ठीक है। तो मैंने अभी रेशियो में बताया कि रेशियो इज़ व्हाट, द रिडक्टेड टर्म, मतलब ऐसा टर्म जो रिडक्ट होके स्मॉलेस्ट बना हुआ है, ठीक है। तो जो भी है हमारा आंसर वो 4 से डिवाइड होना चाहिए। अभी ये 90 देखो 4 से डिवाइड होता है क्या, 4 की डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हो आप, लास्ट के 2 डिजिट चेक करते हो, लास्ट के 2 डिजिट आप चेक कर लेते हो, ठीक है ना। अब देखो ये 90 4 से डिवाइड होता है, जरा चेक करो, 2 20 8, तो नहीं ये नहीं होगा, 90 चेक नहीं होगा, 10 करोगे तो 10 भी नहीं होता है, 30 करोगे तो 30 भी नहीं होता है। मीन्स सिर्फ एक ही पॉसिबल ऑप्शन है, इसको टिक करके आगे बढ़ जाओ एग्जाम में। बट इसको अगर आपको सॉल्व करना है तो वो समझा देता हूँ कि कैसे करना है। देखो ए बी का क्या है रेशियो, दैट इज व्हाट 3:5, बी और सी का क्या है 2:3, सी और डी का क्या है 5:4, और ओके नाउ आपको क्या करना है कि रेशियो को बैलेंस करना है। अब रेशियो को बैलेंस कैसे करना है, देखो बी यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 5 है, तो मुझे दोनों को सेम करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, यहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इट विल व्हाट 3 2 6, और ये 10 हो जाएगा, और ये भी क्या हो जाएगा 10, और ये 3 5 15। अभी देखो यहाँ पे 5 है, मुझे इसको 15 बनाना है, तो मैं क्या करूँगा मल्टीप्लाई बाय 3 कर दूंगा 15, और ये 12 हो जाएगा, ठीक है। अब ये 12 हो गया, ओके नाउ अभी देखो ये 12 आ गया, मुझे अब इसको मैं साथ में ऐसे जॉइंट करके भी लिख सकता हूँ, इसको मैं लिखूँगा तो 6 आ जाएगा, 10 आ जाएगा, 15 आ जाएगा, और ये आपका 12 भी आ जाएगा। अब इसमें दिया गया है इफ़ द डिफरेंस बिटवीन शेयर ऑफ ए एंड सी, अब ए जो है क्या है 6 है और सी क्या है 15 है, अब इन दोनों का डिफरेंस जो है 990 दिया है, मतलब 15 में से 6 घटाओ तो कितना आ जाएगा 9, 9 की वैल्यू 990 दिया है, 1 की वैल्यू क्या आ जाएगी 110। अभी मुझे करना क्या है 12 की वैल्यू चाहिए, तो मैं क्या करूँगा 12 से मल्टीप्लाई कर दूंगा 110 को, एंड दैट विल गिव यू 12 0 जा 12 1 जा 12 12 1 जा 12 1 13 13 20, डी ऑप्शन, ओके। सो कैसे हम लोग देख रहे हैं कि आप अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस आप अगर यूज़ करो तो हाउ यू कैन गेट द आंसर वेरी मच ईजिली विदाउट डूइंग एनी सिंगल कैलकुलेशन, ओके। सो आई एम मूविंग अहेड,
Now, the fifth one. Anu sold an article at 14.2% loss. Had it sold it to 64 more, he would have gained 18.8%. To gain 16%, he should have sold it for. तो अभी देखो, ये बड़ा easy question है. अगर मैं cost price की कहीं पे बात करता हूँ, तो आप 100 से deal करो. 100 से इसलिए deal करते हैं क्योंकि 100 पे percentage increase decrease करना easy होता है. ठीक है, अभी x लेके आप करोगे तो चीज़ें थोड़ी आपके लिए मुश्किल हो जाती है. तो अभी यहाँ पे लॉस की अगर मैं बात करूँ, तो 100% की कोई चीज़ है, आपने लॉस लिया है, तो क्या होगा, पीछे जाएगा. तो ये 14.2 मैं इसको कंसीडर करता हूँ. अभी इसको क्या किया, 8% गेन पे बेचा है, मतलब 18.8 गेन. मतलब यहाँ से, मतलब ये क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि इसको, मतलब पहले तो इसको लॉस मिल रहा था कितना, 14.2 का, बट इसने अगर 264 एक्स्ट्रा बढ़ा दिया तो इसने 18.8% गेन पे इस चीज़ को बेचा है. ठीक है, तो मैं बोल सकता हूँ कि ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है, दैट इज़ 264 हो जाएगा. तो मैं बोल सकता हूँ कि इसको और इसको ऐड कर दो. ठीक है, तो ये आपको कितना दे देगा, 33, जो कि करस्पॉन्ड करेगा 264 को. अभी मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, ही शुड हैव सोल्ड इट फॉर 16%. अभी 16% गेन चाहिए, गेन चाहिए मतलब 100% कॉस्ट प्राइस है, उस पे 16% आप बढ़ाओगे तो 116 हो जाएगा. मतलब ये 33 की वैल्यू है हमारे पास, 1 की वैल्यू आप ऐसे निकालो, 264 अपॉन 33, एंड यू कैन ऑल्सो, एंड यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ वॉट, 116. ओके, सो 264 डिवाइड बाई 33 इंटू 116. नाउ यू कैन डिवाइडेड विथ 11 थ्री ज़ा, 11 टू ज़ा 22, और 22 तो 4 आएगा, 11 4 जा ये 24 हो गया, 3 8 जा 8 से मल्टीप्लाई कर दो, 928 विल बी योर आंसर. सो इफ़ यू लाइक द सेशन, यू कैन सब्सक्राइब आवर चैनल, हिट द लाइक बटन, एंड यू कैन ऑल्सो फॉलो अस ऑन फेसबुक एंड व्हाट्सअप. सो सी यू गाइज इन द नेक्स्ट सेक्शन. थैंक यू.